मतलब जी ये ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ ਬੱਚੇ ਉਹ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ 1 ਦਿਨ ਤੋਂ ਲਾ ਕੇ 3 ਮਾਹ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਦੁੱਧ ਪੀਂਦੇ ਆ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਗਰੋਥ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਣ ਇਹ ਬੱਚੇ ਜੰਮਦੇ ਆ ਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਟਾਮਿਨ 83 ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜੀ। ਵਿਟਾਮਿਨ 83 ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸਟਰਕਚਰ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਦਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਵਗੈਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜੀ। अपनी इन्होंने एबिलिटी जी अंदरों मिल जाती है कि जानवर जो स्ट्रैस वगैरह नहीं आता जानवर अपनी ग्रोथ अच्छे तरीके करता जी। उस तो बाद सर जी इन्होंने जी खुराक उन्होंने मैनेज किया जाता जी। वो 83 तो बाद जो इन्होंने दिता जाता फास्फोरन वगैरह दिता जाता कि जानवर एक दूसरे के बाल वगैरह ना खान फास्फोरस की डेफिशेंसी तो बाल एक दूसरे जानवरों के ना खान जी। तीसरे नंबर पर इन्हों एवरमैक्टन की वैक्सीन की जाती है जी। एवरमैक्टन इस वजह तो लाया जाता कि इन्हों चिच्चड़ वगैरह या कोई जुआ वगैरह किसी किस्म का कोई मसला ना हो जी। फिर इन्हों की जी जिदा जिदा वड्डे होंदे जाते उस तरीके इन्हों दुध जोड़ा वा कम किया जाता इन्हें जी खुराक तो ज़्यादा तवज्जो दी जाती है जी। दुध कितना दिन स्टार्ट दुध स्टार्ट दे पहले जो 3 दिन है जिन्ना बच्चा बोली जी जिन्होंने कोलेस्ट्रम कहते हैं जी बोली जिन्ना ज़्यादा बच्चा पी लेगा उन्ना ज़्यादा वो स्ट्रक्चर वगैरह उन्होंने कुव्वत मुदाफियत उन्नी ज़्यादा हो जाएगी। उस तो बाद जो है बच्चे का जो दुध है जी वो बॉडी वेट के हिसाब नाल दुध दिता जाता जी। लेकिन ज़्यादातर बच्चों जो दुध है अगले जो 2 थान वो बच्चों को चुगाए जाते हैं जी। नाल इन्हों वंडा दिता जाता जी कमर्शियल वंडा जोड़ा वा बॉडी वेट वास्ते वो इन्हों दिता जाता जी। नाल पहले 3 महीने जी नाल इन्हों सर जी इन्हों अल्फा काफ स्टार्टर दिता जाता जी। नाल सारे इन्हों दिता जाता जी अल्फा दी है अगर अल्फा दी है सानू कोई हले मौसम के हालात के हिसाब नाल साडे कोल अवेलेबल ना होवे असीं इन्हां नूं रोड ग्रास जिहड़ा है ओहदी है बना के वो इन्हां नूं देई जांदे जी। रोड ग्रास है हुंदी सिर्फ जी रोड ग्रास सर ए जिहड़े एक हैगा जी इंपोर्टेड भी हैगा जी ये खुद भी लगाया हुआ असीं अपने रकबे दे विच। उस तो इलावा सर जो है जी असी परचेज भी कर लें जी परचेज भी कर लें रोड ग्रास जी। रेट ला जी मुख्तलिफ जगह तो मिल जाता इन्हों रेट जो इन्हों की जी 16-17 रुपए तो लग के 20-22 रुपए तक जाता जी पर के जी जी। मैं मुख्तलिफ जगह तो जानिया वगैरह तो मिल जाता मुल्तान तो भी मिल जाता होर अदर साइड तो जितों भी मिल जाए उतों जितों अच्छा मिले उतों ले लेना चाहिए। फायदा की है बच्चे फायदा सर यदा ये है कि इन्होंने जो अगर तुम सबत चारा जानवरों को ज़्यादा देंगे हैं जी जो बच्चों तो वह जो र्यूमन जोड़ा वा वो बेहतर डिवेलप नहीं होंगे। जो र्यूमन डिवेलप नहीं होएगा वह पेट वधे जाएगा तो जानवर जोड़ा वा अपना बॉडी स्ट्रक्चर जोड़ा है वो बेहतर नहीं कर पाएगा जी। अल्फा दे नाल या रोड ग्रास की हे दे नाल खुशक चारे दे नाल उहदे नाल ये होएगी जानवर की प्रोटीन एनर्जी वगैरह पूरी होंदी रहेगी कि जानवर की अपनी जी उसकी सलाहियत जी है सारी अपनी जी इतों पूरी करके अपने बॉडी स्ट्रक्चर में जो बेहतर कर दे जाएगा। ठीक हो ते इस तो बाद फिर की करदे हो? इस तो बाद इन्हां दा अगला स्टैप है जी जानवर जो 3 माह तो बाद बच्चे जो अगले प्रोसीजर दे शिफ्ट हो जाते हैं उत्थे चलिए जी सर। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो जी हाँ दोस्तों ये है दूसरा स्टेप बच्चों का। जी भाईजान इसके बारे में कुछ बताएं हमें। जी सर ये वो बच्चे है साढ़े जो 3 माह तो उपर वाले है जी 3 माह तो लग के 6 माह तक बच्चे जोड़े है इस स्टैप के रेंदे आ। इस स्टैप के इन्हों की जी फीड प्लान हैगी वो इन्हों सबत चारा दिता जाता जी। सबत चारा के नाल इन्हों जोड़ा है जी काफ स्टार्टर दिता जाता। काफ स्टार्टर तो बाद इन्हों अल्फा दी है या रोड ग्रास जोड़ा वो इन्होंने फिर दिते जाते। तो सर्दियों के कुछ दिन मखसूस जोड़े है कोई 1.5 माह 2 माह जिन्होंने इन्हों सैलेज जोड़ा है मकई का सैलेज वो भी दिता जाता जी। वो ज़्यादा दे जाता उदों दिता जाता बहुत ज़्यादा सर्दी का स्ट्रैस हो उस टाइम पर इन्हों सैलेज दिता जाता जी। इस तो बाद साडा अगला स्टैप है जी जी ये सबत चारा जोड़ा है जी ये दिता जाता बहुत बारीक चॉपिंग करके कि बहुत बरीक साइज तो जिन्हें इन्हों ज़्यादा जोर ना लगाना पवे र्यूमन कि हजम करने वास्ते जी। ये मकई है जी मकई है जी। तो बंडा काफ स्टार्टर केड़ा करा काफ स्टार्टर ऐसे नहीं असी बाहरों परचेज कर दें। इसके अलावा कोई खास बात तो नहीं है? नहीं इसके अलावा खास बात नहीं है जी कोई भी। चलिए ठीक है शुक्रिया। दोस्तों बच्चे में देख लें कि कैसा रिज़ल्ट आ रहा है। ये इनकी होम ब्रीड है सारी की सारी। ज़बरदस्त
दोस्तों अब नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं कि इसके बाद ये बच्चे कहाँ पे चले जाते हैं, मतलब ये कुछ वक्त गुजार लेते हैं यहाँ पे। तकरीबन 9 माह के बाद जो बच्चे आते हैं वो यहाँ पर आते हैं। ठीक है भाईजान, ये दसो इन्हों थोड़ी इन्फॉर्मेशन दो सन। सर जी वो ग्रुप है ਜਿਹੜੇ 9 ਮਾਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਟੋਟਲ ਸਾਡੇ ਜਾਨਵਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਬੱਚੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ, ਇੱਕ ਪਹਿਲੇ 3 ਮਾਹ ਵਾਲਾ, 1 ਮਾਹ ਤੋਂ 3 ਮਾਹ ਵਾਲਾ ਸੀਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 3 ਮਾਹ ਤੋਂ ਲੱਗ ਕੇ 6 ਮਾਹ 7 ਮਾਹ 8 ਮਾਹ ਤੱਕ 9 ਮਾਹ ਤੱਕ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਧਰ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਗ੍ਰੀਨ ਫੋਡਰ ਅਸੀਂ ਮਕਈ ਦਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਨਾਲ ਸਾਈਲੇਜ ਦਿੰਦੇ ਮਖਸੂਸ ਏਰੀਆ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਾਈਲੇਜ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਟੌਕਸਿਨ ਬਾਈਂਡਰ, ਨਾਲ DCP, ਮਿੱਠਾ ਸੋਡਾ, ਮਿਨਰਲ ਵਗੈਰਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜੀ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਨੈਕਸਟ ਜਿਹੜੇ ਤਿਆਰੀ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਗਰੋਥ ਬਿਹਤਰ ਕਰ ਲੈਣ ਆਪਣੀ। ठीक है माशाल्लाह। तो ये देखें दोस्तों माशाल्लाह, कुछ देखते हैं मज़ीद बच्चे। ये होम ब्रीड है और बच्चों का स्ट्रक्चर देखें दोस्तों कैसा स्ट्रक्चर आ रहा है। ये इनके अपने जो प्रूवन बुल हैं, तकरीबन मेरी नज़र में 2 बुल ऐसे हैं जो प्रूवन हैं, जिनका बच्चों का रिज़ल्ट आ चुका है और बहुत अच्छा दूध मिल रहा है इन्हें। अच्छा करें माशाल्लाह। और इसके अलावा दोस्तों अब नेक्स्ट चौथे स्टेप पे चलते हैं। यहाँ पर तकरीबन ये झोटियाँ बन जाती है ना। जी जी चलो चलें भाईजान उधर चलो। हाँ जी। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही होगी, लाइक और शेयर ज़रूर किया करें दोस्तों। और तो दोस्तों ये है चौथा स्टेप। जी भैया इन्फॉर्मेशन दियो जी। मतलब जी ਉਹ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ 1.5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜੀ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸੇਮ ਖੁਰਾਕ ਉਹੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਟੌਕਸਿਨ ਬਾਈਂਡਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ, ਟੌਕਸਿਨ ਬਾਈਂਡਰ ਤੇ ਮਿਨਰਲ, ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਸੋਡਾ ਬਾਈਕਾਰਬ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਕਦਾਰ ਜਿਹੜੀ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਸੋਡਾ ਬਾਈਕਾਰਬ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤੇਜ਼ਾਬੀਅਤ, ਮੈਦੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਐਸਿਡਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੰਦੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਜ਼ੀਦ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗਰੋਥ ਵਾਸਤੇ, ਇਹਨਾਂ ਸਟਰਕਚਰ ਵਾਸਤੇ, ਨੈਕਸਟ ਬਾਡੀ ਆਫ ਯੂਟਰਸ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਿਨਰਲ, ਵਿਟਾਮਿਨ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ੀਦ ਬਿਹਤਰ ਔਰ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮੁਹੱਈਆ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। तो इस तो अलावा मैं सॉरी भूल गया सी अगे पूछना कि मिनरल मिक्सचर किहड़ी कंपनी का यूज़ करते हैं? मिनरल मिक्सचर ਅਸੀਂ ਆਲਟੈਕ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਦੀ ਆ, ਕੋਈ ਅੱਛੀ ਤੋਂ ਅੱਛੀ ਕੰਪਨੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਸਹੀ ਜੀ ਜੀ। ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਮਿਕਦਾਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਟੈਪ ਬਾਈ ਸਟੈਪ ਮੈਂ ਸਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੋ ਦੀ ਮਿਨਰਲ ਦੀ ਡੋਜ਼ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੋ। ਮਿਨਰਲ ਦੀ ਡੋਜ਼ ਸਰ ਜੀ ਬਾਡੀ ਵੇਟ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੱਧ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ। ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਸਟਾਰਟ ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ 3 ਮਾਹ ਤੋਂ ਮਿਲਕਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਮਿਲਕਿੰਗ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈਗੀ ਤਕਰੀਬਨ 3 ਗ੍ਰਾਮ ਤੋਂ 4 ਗ੍ਰਾਮ ਤੱਕ ਡੋਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਮਿਨਰਲ ਦੀ ਜੀ। ਜਿਹਦੇ 1 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੋਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਮਜ਼ੀਦ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟਰਕਚਰ ਨਹੀਂ ਜੀ, जो स्टैप चेंज होंगे, स्टैप चेंज होंगे वो उन्होंने खुराक वगैरह हर चीज़ उन्होंने उत्थे चेंज हो जाती है जी। नहीं स्टेप 2 पे जो मिनरल की मकदार वो कितनी हो जाती है? वो देखते हैं कि उस वक्त कौन सी कंपनी का हमारे पास अवेलेबल होता है जी। जो सा हमारे पास अवेलेबल हो उस हिसाब से उसकी जो है बॉडी वेट के हिसाब से उसकी जो है बढ़ा देते हैं हम डोज, जितनी भी होती है मिनरल वगैरह की। कितनी कम से कम जो है वो हमारी जो जैसे स्टेप 3 हो गया, स्टेप 3 में हमारी 5 ग्राम हो जाती है डोज पर हेड जो है। जब हम स्टेप 4 में आते हैं उसी डोज को हम 8 ग्राम तक ले जाते हैं मिनरल की डोज को। स्टेप 3 में जो हम डोज होती है तकरीबन 4 ग्राम होती है जी। स्टेप 2 में हम मिनरल के साथ जो है जब मिल्किंग करके आते हैं बच्चों को मिल्किंग करने के बाद जब इधर आते हैं अपने शेड में आते हैं तो उनको वहाँ पे हम ओरल वगैरह देते हैं सर, इसको मिनरल वगैरह की ट्यूबें वगैरह आती हैं मुख्तलिफ़ कंपनियों की, वो हम देते हैं वहाँ पे। स्टेप 1 में हम कोई ऐसा मिनरल वगैरह यूज़ नहीं करते, वो विटामिन वगैरह मिनरल जितने भी होते हैं वो ट्यूब होती है एक, उसके अंदर वो सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं जी। इस कैटेगरी को हम तकरीबन देते हैं डोज जो है वो 8 से 10 ग्राम जो है इनकी डोज बन जाती है, वो हम इनको देते हैं मिनरल वगैरह। 8-10 ग्राम मिनरल हो गया, बाकी जो है 30 ग्राम इनका वो हो गया मीठा सोडा हो गया। और जो टॉक्सिन बाइंडर है वो हम 20 ग्राम 15 से 20 ग्राम इनको टॉक्सिन बाइंडर भी देते हैं। और उसके अलावा हम कैल्शियम जो है कैल्शियम वगैरह वो भी हम देते हैं इसे जी। ठीक हो गया तो इंशाल्लाह तो फिर कभी, अब तो टाइम बहुत शॉर्ट हो गया, तो फिर कभी ना प्रॉपर मैं आपका प्रोसीजर देखना चाहूँगा कि आप किस तरह काम करते हैं। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप जिस तरह आप फीड प्लान कर रहे होते हैं, दे रहे होते हैं, तो इससे लोगों को ज़्यादा फ़ायदा होगा।
ठीक है। तो इसके बाद कौन सी कैटेगरी आती है? इसके बाद वो ये जानवर जब बिल्कुल तैयार हो जाते हैं, इससे हम आगे लेके जाते हैं। जब ये जोटियाँ जवान हो जाती हैं वहाँ पे ले जाते हैं, वहाँ पे बुल होता है उसके अंदर, तो उनके फिर देखते हैं जब वो जानवर हीट में आता है उसको चेक करते हैं। चेक करने के बाद फिर उसका स्ट्रक्चर वगैरह सारा चेक करके कि इसको किस बुल से इसकी मीटिंग हो जाए, तो वो हम आगे वो उनकी प्लानिंग अलग होती है। चलें उधर चलें चलें जी भैया। इस स्टेप के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन? जी ये हमारा 5वां स्टेप है जी। अच्छा। और 5वें स्टेप में हमारे वो जानवर होते हैं जो 20 माह से ऊपर वाले होते हैं, जिनको हमने क्रॉस करवाना होता है जी। अच्छा। ये हमारे जो वो जितने भी जानवर हैं ये वो जानवर हैं हमारे माशाल्लाह इधर खड़े हुए जी। तो ये किसके बच्चे हैं ज़्यादातर यहाँ पर? ज़्यादातर हमारे जो है फ्रॉम बोदला साहब, उनके जो बच्चे हैं, उनके जो बुल है वहाँ से जो ब्रीड आई हुई है जी, उनके जो ब्लड लाइन है उसकी है जी। ये ज़्यादा जो है ना इसमें जानवर खड़े हुए हैं माशाल्लाह जी। तो अब दिखाएंगे कुछ अच्छी क्वालिटी की है यहाँ पे जो कटियाँ आपकी होम ब्रीड जी। ये देखते हैं हमारी माशाल्लाह। दोस्तों देख सकते हैं आप लोग, दिख रहा होगा रिजल्ट का सारा सीन माशाल्लाह बड़े प्यारे आ रहे हैं बच्चों के। बाकी स्ट्रक्चर भी बड़ा ज़बरदस्त है माशाल्लाह से। देखिए ये दोस्तों ऐसा नहीं है कि ये जो ब्लड लाइन है ये प्योर, यानी कि इनकी माँ प्योर थी, मतलब जो किसी ख़ानदान से थी। ये सिर्फ समझो बाप का ही रिज़ल्ट है, माँ का रिज़ल्ट इतना अच्छा नहीं था। नॉर्मल क्वालिटी की ग्वाल वाली भैंसों का रिज़ल्ट ऐसा आ रहा है। आप लोग देखिए आगे से इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये इनके पास जो बुल है वो किस कैटेगरी के, किस लेवल के हैं। ये चेक करें माशाल्लाह, इसके सींग देखें माशाल्लाह। वो यहाँ पे भैंस थी जिसकी आँखें बड़ी खूबसूरत थी। देखिए माशाल्लाह स्ट्रक्चर देखिए, सींग वगैरह माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट है दोस्तों। यहाँ पर वो यार वो पकड़ना वो वाली आँखें देखो इसकी, ये वाली कड़ी स्पैगल। तो इसकी आँखें मुझे पसंद है। देखें अच्छा कटी आओ ना ज़रा ना लगे डर रही है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर जितने भी ये कैटेगरी की हैं भी उनके 2 साल की कैटेगरी की कटिंग माशाल्लाह। तो ज़्यादातर दोस्तों मैंने यहाँ पर देखा ना जो 2 साल के बाद यहाँ पर तकरीबन कटियाँ क्रॉस हो जाती हैं, जो कि एक बहुत बड़ी बात है मेरे ख्याल से, क्योंकि ज़्यादातर ऐसा होता नहीं। ये देखिए दोस्तों ये वाली ठीक बोल रहा था, इसकी आँखें मिली माशाल्लाह। बाकी सींग वगैरह लेवल की होती है माशाल्लाह। ये चेक करें दोस्तों। बहरहाल ओवरऑल मैं अगर बात करूँ ना, यहाँ का जो मुझे सिस्टम बहुत ही पसंद आया और इनका जो काम करने का तरीका वो मुझे बहुत पसंद आया। मैं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो नहीं दे पा रहा इस वीडियो में, और जहाँ तक हो सका मैंने कोशिश की है अपनी कि आप लोगों को कुछ हद तक इन्फॉर्मेशन मिल जाए, यहाँ से इन्फॉर्मेशन देना। मतलब जी ये वो मੱਝਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਝੋਟੀਆਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਨਫਰਮ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਜ਼ੀਦ ਖੁਰਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਕੋਈ ਕਮੀ ਪੇਸ਼ੀ ਨਾ ਆਵੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੌਸਮ ਦੇ ਸਟ੍ਰੈਸ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਜਾਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਦੇਖਭਾਲ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾ ਬਣੇ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਲੱਗਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਹ ਸਟੈਪ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਗੱਭਣ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੈੱਕ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਚੈੱਕ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਨਫਰਮ ਗੱਭਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਟੈਪ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਸੁਣਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ ਕਾਮਿੰਗ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿਣਗੀਆਂ। ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿ ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਇਨਟੇਕ ਵਗੈਰਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਲੱਗਾ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫੀਡ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਫੀਡ ਪਲੈਨਿੰਗ ਸਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਮ ਹੀ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਆ ਕਿ ਆਖਰੀ ਜਿਹੜੇ 2 ਮੰਥ ਹੁੰਦੇ 1 ਮੰਥ ਹੁੰਦਾ ਵਾ
ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੈਲਸ਼ੀਅਮ ਸੋਰਸ ਵਗੈਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਮਿੱਠਾ ਸੋਡਾ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜੀ। ਇਹਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਮਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੰਦ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਡਰ ਐਡੀਮਾ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਅੱਡਰ ਐਡੀਮੇ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਕਿ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਚੱਡੇ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋਜ਼ਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਇਦਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬੰਦ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜੀ। ਸਹੀ। ਕੋਈ ਖਾਸ ਚੀਜ਼ ਆਖਰੀ ਮਹੀਨੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? ਆਖਰੀ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਸੀ ਖਾਸ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੋਵੇ ਜੀ। ਉਹੀ ਰੂਟੀਨ ਵਾਈਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹੀ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਜੀ। ਵੰਡਾ ਵਗੈਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਜੀ। ਵੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਆਮ ਮਿਲਕਿੰਗ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਵੰਡਾ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ 21 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਜੀ ਇਸ ਇਲਾਵਾ ਘੀ ਸ਼ੀ ਕੋਈ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਖਾਸ ਚੀਜ਼? ਬਾਈਪਾਸ ਫੈਟ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਡੀ ਵੇਟ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨਾ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਕਿੰਨੀ ਮਕਦਾਰ ਹੁੰਦੀ ਤਕਰੀਬਨ? ਬਾਡੀ ਵੇਟ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਾਨਵਰ ਜਿਹੜੀ ਮਕਦਾਰ ਬਣਦੀ ਪਈ ਆ ਉਹ ਬਣਦੀ ਪਈ 100 ਗ੍ਰਾਮ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪਰ ਡੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਆ। 50 ਗ੍ਰਾਮ ਸਵੇਰ, 50 ਗ੍ਰਾਮ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ। ਸਹੀ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ? ਇਹ ਅਸੀਂ ਆਖਰੀ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਆਖਰੀ ਪੂਰਾ ਮਹੀਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਬਾਈਪਾਸ ਫੈਟ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ? ਬਾਈਪਾਸ ਫੈਟ ਹਰ ਕੰਪਨੀ ਦੀ ਮੁਖਤਲਿਫ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਇਹ ਆਊਟ ਕੰਟਰੀ 'ਚੋਂ ਹੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਛਾ। ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਹਰ ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਅੱਗੇ ਪੈਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪੈਕਿੰਗ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸੇਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਜੀ। ਸਹੀ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ? ਅਸੀਂ ਬੋਵੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਇस्तेमाल करते पे हैं जी। चलो ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। तो यह दोस्तों ये है कैटेगरी जो आखिरी स्टेज की है यहाँ पर इसके बाद ही क्रॉस होने के बाद आ जाती हैं और तैयार होती हैं झोटियाँ। कुछ झोटियाँ दिखाओगे ज़रा खूबसूरत? चलो दोस्तों ये भी तकरीबन सारी होम ब्रीड हैं। ये देखेंगे चेक करें, सीन चेक करें भैंस की। इसके बारे में दसोगे कि कितने महीने बाद इनकी क्रॉस हो जाती है तो फ़ायदेमंद है या नहीं है? बिल्कुल फ़ायदेमंद है, बहुत ज़्यादा अलहमदुलिल्लाह। ये अच्छी चीज़ है जी। ये 2 साल तो बाद जी क्लास अपनी हीट शो कर देंगे, लेकिन असी 2 साल के पहले 2 सालों के असी मीटिंग इन्हों की नहीं करवाने जी। कम से कम इन्होंने 2.5 साल के होने जो 2.5 साल के जानवर हो जाते उस तो बाद इन्हों की बुल मीटिंग करवाई दी है जी। इसकी वजह यह है कि जानवर अपना जो स्ट्रक्चर है वा अपनी बॉडी जी जिसम को अच्छे तरीके ना मजीद डिवेलप कर ले जी। इस वजह तो इन्हों जल्दी क्रॉस नहीं करवाते। उसके अलावा कुछ 3 साल की उम्र की भी हैं बड़ी माशाल्लाह। दोस्तों कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी वीडियो और कैसा माल है और कैसे काम जा रहा है माशाल्लाह। चेक करें, वीडियो से ज़्यादा अच्छी नहीं बना पा रहा मैं क्योंकि डर देंगे मेरे से। ये देखें सीन से देखें माशाल्लाह, कमाल है दोस्तों माशाल्लाह।